आज की वीडियो में हम रिएक्शन करने वाले हैं विजय सर की मूवी के एक सीन के ऊपर। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं पूनम राजपूत और आप देख रहे हैं बोली रिएक्ट्स। आज की वीडियो में हम रिएक्शन करने वाले हैं विजय सर की मूवी ननबन मूवी के एक सीन के ऊपर, जो है व्हाट इज अ मशीन कॉमेडी सीन है, उसका हम रिएक्शन करेंगे, देखेंगे ये सीन कैसा है। स्टार्ट करो सीन को। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर लेना। स्टार्ट करते हैं सीन को, देखते हैं ये सीन कैसा है। व्हाट इज ए मशीन, वो कितनी मस्ती में बैठे हैं। இல்லை சார், சின்ன வயசுலேருந்து இன்ஜினியர் ஆகணுன்றது என்னுடைய கனவு. நான் இங்கே உட்காந்துருக்குறேன்னு நினச்சி பார்க்கும்போது ரொம்ப சந்தோஷமாக இருக்குது சார். சந்தோஷப்பட்டது போதும், போல மிஷினுக்கு செப்பரேஷன் சொல்லு சார். அ மிஷின் இஸ் எனி திங் தட் ரெடியூசஸ் ஹியூமன் எஃபர்ட் சார். கேன் யூ ப்ளீஸ் எலாபரேட் சார். எந்த ஒரு பொருள் மனுஷனோட நேரத்தை மிச்சப்படுத்தி வேலையை சுலபமாக்குதோ அது மிஷின் சார். இப்போ நமக்கு வேர்த்துச்சுனா சுச்சதா கேசு தேக்குறேன் ஃபேன் மிஷின் சார். ஊர்ல இருக்கிற ஃப்ரெண்டோட உடனே பேசணும்னா ஃபோன் மிஷின் சார். நம்ம சுற்றி எல்லாமே மிஷின் சார். பேனா நெப்பில் இருந்து பேண்ட் ஜிப் வரைக்கும் எல்லாமே மிஷின் சார். ஒரு செகண்டா, ஒரு செகண்ட் என்ன சார் அதுதான் சார் சொல்லிக்கிட்டு இருந்தேன். எக்ஸாம்பிள் எழுத போறியா? என்ன மிஷினா? அப் டவுன் அப் டவுன். எனிபடி எல்ஸ் சார்? எஸ் சார். மிஷின்ஸ் ஆர் எனி காம்பினேஷன் ஆஃப் பாடி சோ கனெக்டட் தட் தி ரிலேட்டட் மோஷன்ஸ் ஆர் கன்ஸ்ட்ரெய்ன்ட் அண்ட் பை மீன்ஸ் ஆஃப் விச் ஃபோர்ஸ் அண்ட் மோஷன் மே பி ட்ரான்ஸ்மிட்டட் அண்ட் மாடிஃபைட் அண்ட் இட்ஸ் த்ரூ அண்ட் இட்ஸ் நட் ஆர் எ லிவர் அரேஞ்ச் டு டர்ன் அபௌட் எ ஃபோர்ஆர்ம் ஆர் எ புல்லி அபௌட் இட்ஸ் பிவட் எட்ஸெட்ரா. Especially a construction more or less a combination of moving parts or simple mechanical elements such as wheels, levers, cams, etc. Very good. Perfect. Thank you, sir. Please sit down. Thank you. இதத்தான் சார் நானும் சொன்னேன், எளிமையா எல்லாருக்கும் புரியுற மாதிரி. எளிமையா படிக்கணும்னா ஏதோ ஒரு கவர்மெண்ட் ஹாஸ்பிட்டல் போய் சேர்ந்துக்கா. ஆனா சார், நம்ம என்ன படிக்கிறோன்றது புரியணும்ல சார். சும்மா புக்கில் இருக்கிற டெஃபினேஷனை கூட்டுத்தனமாக மனப்பாடம் பண்ணுறதில்ல என்ன சார் பிரச்சனை? ஓ, இந்த புக்ஸோட புத்திசாலியோ சார். நான் எக்ஸாமில் நீ பாஸ் ஆகணும்னா இதைத்தான் எழுதி ஆகணும். இல்லை சார், நான் என்ன சொல்ல கேட்டா ஏன் எளிமையாக சொல்லணும்னா வெளியே போ. வாபஸ் ஆ கே. ஏய் ஏய், ஏ உள்ள வரே சார். மறந்துட்டேன் சார். எதை மறந்துட்டே? Instruments that record, analyze, summarize, organize, debate, and explain informations that are illustrated, non-illustrated, hardbound, paperbound, jacketed, non-jacketed, with forward introduction, table of contents index, that are intended for the enlightenment, understanding, enrichment, enhancement, and the education of the human brain through the sensory route of vision, sometimes touch. कैसे देख रहे हैं सारे? புக்கு சார், புக்கு புக்கு புக்குக்கு புக்கில் இருக்கிற டெஃபினிஷன் சார். புக்ஸை மறந்துட்டேன், அதான் எடுக்கணும். புரியுற மாதிரி முதலே சொல்கிறதுக்கு என்ன? அதைத்தான் சார் முதலே ட்ரை பண்ணேன். உங்களுக்கு தான் எதையுமே எளிமையாக சொன்னால் பிடிக்காதே. तो सीन की अगर मैं बात करूं, बहुत ही अच्छा सीन है, बहुत ही प्यारा सा सीन है। कैसे उन्होंने मतलब सीधी सी डेफिनेशन दी तो उनको समझ नहीं आई। उनके जो मतलब फेस एक्सप्रेशन है विजय सर के काफ़ी अच्छे हैं इस सीन में। और ये जैसे कि आपने देखा होगा जो है मूवी, वो है क्या नाम, थ्री इडियट, उसी की मूवी की रीमेक मूवी है ये वही मूवी है। तो उसमें जो ये रोल किया है, जो विजय सर इसमें विजय सर ने किया है, वो उसमें आमिर खान सर ने किया है। दोनों का मैंने देखा है, मैंने वो सीन भी देखा और ये सीन भी देखा। दोनों ने अपनी अपनी जगह बहुत अच्छी एक्टिंग की है। इसमें विजय सर ने भी बिल्कुल मतलब बहुत ही अच्छी एक्टिंग की है। विजय सर की एक्टिंग भी बहुत बेस्ट है, दोनों की एक्टिंग बहुत अच्छी है। और इस सीन को मैं बात करूँ
तो ये सीन मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, बहुत ही अच्छा सीन है. किस टाइप से उनके जो फेस एक्सप्रेशन है और जो उनका बोलने का स्टाइल है वो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है. जिस टाइप से वो चलते हैं, विजय सर ने भी बहुत अच्छी एक्टिंग इसमें की है. कुल मिला के सीन की अगर मैं बात करूँ, बहुत अच्छे तरीके से दिखाया गया है. जो टीचर है वो वाले उस जगह मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो जब जिप को कहते हैं ना अप डाउन अप डाउन अप डाउन, वो वाला सीन. और टीचर भी करने लगते हैं, जो उनके टीचर हैं वो भी सेम करने लगते हैं, ये मशीन है अप डाउन अप डाउन अप डाउन. वहाँ पे बहुत अच्छी कॉमेडी है. वैसे ये मूवी पूरी ही बहुत अच्छी है, बहुत ही कॉमेडी है इस मूवी में. लेकिन एक लेसन भी देती है लोगों को, एक मतलब एक अच्छी जो वो है वो भी देती है. अच्छा लोगों को समझाती है कि एजुकेशन से रिलेटेड कि किस टाइप की एजुकेशन होनी चाहिए. तो कुल मिला के सीन की अगर मैं बात करूँ, बहुत ही अच्छा सीन है. व्हाट इज़ अ मशीन और जो डेफिनेशन दी है, मतलब सीधा सीधा समझ में नहीं आता, तो उन्होंने बुक्स को भी ऐसे घुमा के बोला है ना, बहुत ज़्यादा. तो कुल मिला के सीन की अगर मैं बात करूँ, बहुत अच्छी है. विजय सर की एक्टिंग बहुत अच्छी है. पूरा सीन मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया है. आपको कैसा लगा है आप वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा. मेरी रिएक्शन वीडियो आपको कैसी लगी है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा. चैनल पे अगर आप नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना. वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना. मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, ऐसी ही अच्छी सी वीडियो के साथ. सी यू, टेक केयर, बाय बाय.